अभी हमारे पास सैमसंग का A12 फ़ोन आया है जिसके अंदर प्रॉब्लम है नो स्विचिंग ऑन। और कस्टमर का ये कहना है कि फ़ोन शायद वाटर डैमेज है। तो एक बार हमें फ़ोन को ओपन करके देखना है कि कहाँ से ये, क्या कहीं पे कुछ वाटर डैमेज है कि नहीं। और मैंने फ़ोन का जो बैक कवर है वो निकाल दिया है। तो चलिए एक बार फ़ोन को ओपन करके देख लेते हैं कि ये मल्टीमीटर में क्या रीडिंग दिखाता है, और चार्जिंग में क्या है, और डीसी पावर सप्लाई में क्या कंडीशन है। तो चलिए सबसे पहले फ़ोन को ओपन कर लेते हैं और देख लेते हैं। सबसे पहले हम फ़ोन का चार्जिंग का वोल्टेज चेक करेंगे, बैटरी कनेक्टर पे चेक करेंगे। ये देखो ब्लैक प्रूफ को मैंने ग्राउंड किया और रेड प्रूफ से मैं चेक कर रहा हूँ। तो मल्टीमीटर में कुछ भी रीडिंग वोल्टेज नहीं शो कर रहा है। मैंने चार्जिंग का केबल लगा दिया है, आप देख सकते हो। एक बार और बैक साइड में भी देखते हैं, क्योंकि उसका नेटवर्क, उसका जो चार्जिंग सेक्शन है वो पीछे है। ये देखो, ये रहा। ये ऑलरेडी किसी ने इसके ऊपर काम किया हुआ है। तो उसका वो जो ऊपर का पतरा है वो निकाला हुआ है। तो सबसे पहले ये जो आप देख रहे हैं, जो आप बड़ी वाली कॉइल देख रहे हो, हमारा 5 वोल्टेज आता है जो चार्जिंग का आता है। उसके बाद में ये कैपेसिटर से होते हुए ये आईसी में चला जाता है। ये बाजू में जो बगल में कैपेसिटर है वो आईसी के अंदर जाता है। और ये जो शायद मेरे को ऊपर वाला कैपेसिटर वो पीएमआईडी है, वो बहुत ही कम वोल्टेज आ रहा है। देखो, जितना चार्जिंग का आना चाहिए उतना पीएमआईडी का भी आना चाहिए। देखो 4 मतलब 5 से नीचे ये वोल्टेज आ रहा है। एक बार बीप मैप में देख लेते हैं पीएमआईडी हमारा कहाँ पे है। शायद वही कैपेसिटर पीएमआईडी है जहाँ पे 4.9 समथिंग वोल्टेज आ रहा है। उतना वोल्टेज नहीं आना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे वोल्टेज आना चाहिए जितना चार्जिंग का आता है उतना ही वहाँ पे वोल्टेज पीएमआईडी पे भी आना चाहिए। तो एक बार हम क्या करते हैं, उसका पीएमआईडी कंफर्म कर लेते हैं कि क्या वही कैपेसिटर है। चले, मैं इसके लिए मैंने सेमेस्टिक को ओपन कर लिया है और हमें सिर्फ चार्जिंग आईसी में जाना है और पीएमआईडी देखना है। ये देखो, ये जो कॉइल है वो चार्जिंग का जो 5 वोल्टेज आता है वो वही कॉइल है। उसके बाद में ये कैपेसिटर है। और अभी हम पीएमआईडी देखेंगे, उसके अपोजिट साइड पे है पीएमआईडी। ये वाली साइड पे, ये देखो, ये वाली साइड पे पीएमआईडी है। ये कैपेसिटर को हम कॉपी करते हैं और देखते हैं कि क्या वही कैपेसिटर था पीएमआईडी का। अगर वो है तो कंफर्म हो जाएगा ये हमारी चार्जिंग आईसी के अंदर ही फॉल्ट है। ये देखो, ये रहा, मतलब ये हमारी चार्जिंग आईसी में ही फॉल्ट है। एक बार क्या करते हैं, हम चार्जिंग आईसी को रिप्लेस करके देखते हैं। और
ये देखो हमने आईसी को निकाल दिया। अभी आप देख सकते हैं शायद एक ऊपर की साइड में मेरे को लग रहा है कि कुछ वाटर डैमेज जैसा लग रहा है। ये देख सकते हो, ये देखो। इसका मतलब ये था कि ये फ़ोन के ये जो आईसी के अंदर ये वाटर गया है, मतलब पानी गया है। इसकी वजह से ये शायद ये प्रॉब्लम था आईसी का, क्योंकि हमारा पीएमआईडी ही नहीं पड़ रहा था। तो इसकी वजह से ये आईसी फॉल्टी हो गया था। तो हम क्या करेंगे, इसको अच्छी तरह से क्लीन करके फिर नया आईसी रिप्लेस करेंगे। उसके बाद में हम देखेंगे कि रिप्लेस करने के बाद क्या हमारा फ़ोन सही तरह से ऑन होता है कि नहीं। और उसके बाद में हम वोल्टेज भी चेक करेंगे। जो पहले पीएमआईडी 4.9 समथिंग वोल्टेज बन रहा था, उतना नहीं बनना चाहिए। जितना जो चार्जिंग का वोल्टेज आता था 5 के ऊपर समथिंग वोल्टेज था, वो वोल्टेज सेम वोल्टेज बनना चाहिए। मतलब जो चार्जिंग का जो कॉइल है और एक कैपेसिटर है, वहाँ पे जो चार्जिंग का वोल्टेज आता था उतना ही वोल्टेज पीएमआईडी में भी आना चाहिए, क्योंकि वही वोल्टेज चार्ज होने के लिए बाहर आता है। तो चलिए एक बार हम क्या करते हैं, आईसी को रिप्लेस करके देखते हैं। ये हमने चार्जिंग आईसी लगा दिया। अब हम क्या करेंगे, चार्जिंग में लगा के चेक करेंगे कि क्या लोगो आता है कि नहीं चार्जिंग का। हमने चार्जिंग लगा दिया। मैंने चार्जिंग कनेक्ट कर दिया। देखो ये लोगो आ गया। उसका मतलब ये था कि ये
हमारा चार्जिंग आईसी का ही फॉल्ट था। एक बार क्या करते हैं, वोल्टेज मेज़रमेंट करके देख लेते हैं, क्योंकि पहले पीएमआईडी एक वोल्टेज कम भर रहा था 4.9, कि जितना चार्जिंग का वोल्टेज चाहिए वही वोल्टेज वहाँ पे आना चाहिए। तो अब ये देखो, ये कॉइल पे हम देखेंगे, जो चार्जिंग का कॉइल है वहाँ पे 5 वोल्टेज आता है। ये कैपेसिटर पे भी पहले भी आता था। पीएमआईडी पे देखते हैं, ये देखो पीएमआईडी पे भी सेम वोल्टेज आ गया। आप देख सकते हो, उससे पहले कम वोल्टेज आ रहा था, आप देख सकते हो। ये देखो हमारा चार्जिंग का आउटपुट जो होता है कॉइल, उसको पे भी सही वोल्टेज आ रहा है। उसका मतलब ये था कि ये हमारा चार्जिंग आईसी का ही प्रॉब्लम था। तो आपने देखा ये मैंने किस तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व किया। अगर ये अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अभी मैं यहाँ पे वीडियो को पुश करूँगा और फ़ोन को ऑन करके दिखाने की कोशिश करता हूँ आपको। ये देखो, अभी ये फ़ोन ऑन हो रहा है। ये फ़ोन को पूरा कंप्लीट होने देते हैं। ये देखो फ़ोन कंप्लीट ऑन हो चुका है, देख लिया।